देखिए इसमें मैंने आपको यहाँ पर ओ साउंड ही करनी है और आपको मैंने यहाँ पे कुछ वर्ड्स को उलट पुलट करके लिख दिया है, ठीक है। तो आपको सोचना है कि उसका सही वर्ड क्या बनेगा। चलिए ट्राई करें। इसके लिए मैं आपको एक हिंट दे देती हूँ कि ओ बीच में आएगा, ठीक है। जो भी मैंने अभी यहाँ पे क्वेश्चन दिए हैं उसमें ओ बीच में आएगा और अब आप सही से वर्ड बनाना मीनिंगफुल। चलिए वेरी गुड, क्लैपिंग करेंगे। ये वर्ड मैंने नहीं सिखाया था बट फिर भी आपने सीख लिया, जीओडी गॉड, है ना। इसी में एक और वर्ड बन सकता है, कोई बना के दिखाओ। चलो इसी में दूसरा वर्ड बनाओ। कोमा लगा दो पहले बीच में, कोमा कोमा लगाओ। हाँ एक और वर्ड बन जाएगा, बनाओ। बेटा जी जी तो बनाया नहीं, हमने डी लिख दिया। वेरी गुड, नेक्स्ट बनाओ। ठीक से लिखो, साफ सुथरा सुंदर सुंदर लिखो। पी छोटे वाला बनाओ, बड़ा बनाया ना आपने, स्मॉल लेटर्स में बनाओ। ठीक है नेक्स्ट। इसमें एक और बन सकता है, आप नहीं, अब दूसरा बच्चा बनाएगा। इसी में एक और बन सकता है, बनाओ बेटा। कोमा लगा दो पहले, हाँ आगे पीछे करो लेटर्स को। ये तो बना दिया दीदी ने, अब आप दूसरा बनाओ। लेटर्स को दोबारा आगे पीछे करके लिखो। बेटा एन तो उसमें है ही नहीं, जो लेटर्स वहां लिखे हुए वही वाले बनाओ। सोचो। अच्छा पहले वाला क्या लिखा है इसमें, पढ़ के बताओ मुझे। जो अभी बनाया आपके हाथ के साथ में लेटर लिखा हो, क्या बना है? टॉप। इसका उल्टा करोगी तो क्या बन जाएगा? उल्टा करके लिखो इसको, पी से स्टार्ट करके लिखो। नहीं नहीं, टी लिखोगी ना, टी। दो बार तो पी है ही नहीं वहां पर। यस, क्या बन गया? पॉट। वेरी गुड, नेक्स्ट। क्या बनाया, पढ़ो। ग ग ग पढ़ो। क्या? ठीक है नेक्स्ट। यस, स्पेलिंग बोलो और पढ़ो दोबारा से। यस नेक्स्ट। बेटा एच अच्छे से बनाओ, एच अच्छे से बनाओ। यस, चलिए नेक्स्ट। एक ही बनेगा इसमें से? हाँ चलो पहले ऐसा करो, वो ऊपर वाला लेटर पढ़ो, ये पढ़ के नहीं गई है ना। स्पेलिंग बोलो और पढ़ो। नहीं, ऊपर वाला पांचवा। हाँ अब इसमें बनाओ।
एक और बन जाएगा ना। यस, नेक्स्ट। नेक्स्ट बच्चा। पढ़ो क्या बन गया? POP, पॉप। यस, नेक्स्ट। हाँ, पढ़ो स्पेलिंग। यस, वेरी गुड। चलिए, ये हो गया आपका आज का सवाल, ठीक है। एक आपने और सीखा था अभी।